ओम शुभम भवन्तु। जय प्रभु श्री जगन्नाथ। अथ योगानुशासनम। आज आम थंडा सर्दी श्वास गला दरज श्वास कफ उपचार पई योगासन प्राणायाम करवा। सकाळु शौच कर्म सारिवा परे सिद्धासन रे बसी ओम को 3 थर उच्चारण करवा और थरे गायत्री मंत्र उच्चारण करवा। शांति शांति शांति। बर्तमान आम योगासन प्राणायाम को आरंभ कर। बर्तमान नंबर 1 रे अच्छी हाथर 10 आंगुठी को आम बाड़ेवा। हाथ कष्ट होला पर्यंत जंत्रणा होला पर्यंत आम एमती बाड़ौ। यापर नंबर 2 रे 2 हाथ को मुठा करी बाम हाथर बुढ़ा आंगुठी की ऊपर को टेकी धरवा। यह 2 मिनिट करवा एवं बेक भांगी ऊपर को आकाश कर 1 मिनिट 2 मिनिट। नंबर 3 रे 2 हाथ को घसीवा। 2 हाथ को घसीवा तापर मुहरे घसीवा और ताली मारिया। एक 2 दिन नाक बुड़े आम 3 ରୁ 5 मिनिट भितर रेचक प्राणायाम करवा। नंबर तापर नंबर 5 रे भस्त्रिका प्राणायाम करवा। धीर गति मध्यम गति और तीव्र गति 5 मिनिट भितर करवा। करवा कपालभाति प्राणायाम 5 ରୁ 15 मिनिट। उज्जाई प्राणायाम अति कम 11 थर कर नाक शब्द कर पवन नवा श्वास नवा तापर डाण गुड़ा बंद कर बाम गुड़ा उज्जाई प्राणायाम। नंबर 8 रे सूर्य भेदी प्राणायाम। ओम सूर्य नारायणाय नमः कहीकि सूर्य को आम हृदय आत्मा अंतरात्मा धारण करा। यह 5 मिनिट कर। सूर्य भेदी हेल्ले सूर्य डाण गुड़ा रोच नवा डाण गुड़ा नेली सूर्य गुड़ा बाम गुड़ा छाड़ी। नंबर 9 रे करवा अनुलोम विलोम प्राणायाम 5 मिनिट 15 मिनिट। डाण गुड़ा बंद कर बाम गुड़ा नेली अनुलोम विलोम प्राणायाम 5 मिनिट ରୁ 15 मिनिट कर। नंबर 9 कर। नंबर 10
नाकକୁ धीरे धीरे घषिया। यहाँ मध्य 1 मिनिट 2 मिनिट 3 मिनिट भितर करिया। एथि सहित कानर व्यायाम करिया। यहाँ 25 ରୁ 75 थर आम कर। या पर आम करवा शांति पाठ। ओम शांति शांति शांति।